Hello everyone, welcome to Chief Chef Recipes. Today I'm going to make my amazing mug cake recipes. So the first one is decadent chocolate mug cake. You can see it's very soft and very chocolatey. The second one is beetroot almond mug cake. This is full of beetroot and almonds. And the third one is banana walnut mug cake. All these mug cakes are super soft and very yummy. So what are you waiting for? Let's get started. मग केक्स बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए कॉफ़ी मग्स। हमें कुछ इस तरह के कप्स चाहिए जो कि माइक्रोवेव सेफ हों। इसके बाद हमें चाहिए वाइट फ्लोर यानी कि मैदा, बेकिंग पाउडर, पाउडर्ड शुगर, मलाई, मिल्क, वनीला एसेंस, बनाना, बीटरूट, चॉकलेट, choco chips, almonds, walnut, dark chocolate powder, oil, and that's it. फर्स्टली हम वॉलनट यानी कि अखरोट को बिल्कुल छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। अब हमें बादाम के फ्लेक्स चाहिए यानी कि आलमंड फ्लेक्स। तो हम बादाम को या तो ग्रेट कर सकते हैं या फिर चाकू से बिल्कुल थिनली स्लाइस कर सकते हैं। अब यहाँ मैंने चॉकलेट ली है जिसको मैं छोटे स्मॉल क्यूब्स में कट कर लूँगी। मैंने यहाँ डेयरी मिल्क चॉकलेट का इस्तेमाल किया है। आप देख सकते हैं चॉकलेट, बादाम और अखरोट मैंने चॉप कर लिए हैं। इसके बाद मैं बीटरूट लूँगी और उसके बिल्कुल थोड़े से हिस्से को लेके स्मॉल क्यूब्स की शेप में कट कर दूँगी और साथ में ही कुछ बीटरूट को हम ग्रेट कर लेंगे जो कि बहुत ही अच्छा कलर देगा मग केक को। These 3 mug cakes are very delicious and unique recipes. So आप प्लीज़ इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। ये जो रेसिपी है ये एक 10 मिनट रेसिपी है। उससे भी जल्दी अगर आपके पास इंग्रेडिएंट्स हैं तो ये 5 मिनट्स में रेडी हो जाते हैं। नाउ हम बनाना को बिल्कुल छोटा छोटा चॉप कर लेंगे। आप रफली बनाना चॉप कर सकते हैं। अब मग केक को फ्लेवर देने के लिए जो भी हमें चाहिए था वो सब कुछ बिल्कुल तैयार है। नाउ यू कैन सी हमें एक फोक चाहिए, एक टीस्पून चाहिए और एक टेबलस्पून चाहिए। सबसे पहले मैंने यहाँ मैदा लिया है जिसे मैं तीनों कप में 4 टेबलस्पून ईच डाल दूँगी। आप मेजरिंग स्पून्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने एक टेबलस्पून जो नॉर्मल हमारे घरों में होता है उसके साथ ये रेसिपी रेडी की है। ये जो मग केक है इनका जो बेस बैटर है वो बिल्कुल सेम होता है। तो सबसे पहले हम बेस बैटर रेडी करेंगे और उसके बाद हम इनको फ्लेवर देंगे जो इन्हें एक दूसरे से बिल्कुल यूनिक और डिफरेंट फ्लेवर देगा। अब हम इसमें ऐड करेंगे पाउडर्ड शुगर। 2 कॉफ़ी मग्स में हम डालेंगे 3 टेबलस्पून पाउडर्ड शुगर और जो हम चॉकलेट वाला मग केक बना रहे हैं उसमें डालेंगे 2 टेबलस्पून। बिकॉज़ चॉकलेट वाले में ऑलरेडी जो हम चॉकलेट डाल रहे हैं उसमें शुगर इंक्लूडेड है तो हम उसमें थोड़ा कम शुगर डालेंगे। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ लिया है 1 टीस्पून जो नॉर्मल हम घर में चम्मच यूज़ करते हैं। अब मैं ऐड कर रही हूँ बेकिंग पाउडर। सो तीनों मग्स में हम 1/4 टीस्पून बेकिंग पाउडर ऐड करेंगे। इसके बाद हम बेकिंग सोडा ऐड करेंगे, जस्ट अ पिंच, एक चुटकी बेकिंग सोडा आप तीनों मग्स में डाल दीजिए। चॉकलेट मग केक में मैं ऐड कर रही हूँ 1 चम्मच डार्क चॉकलेट पाउडर। नाउ आई एम गोइंग टू मिक्स ऑल द मिक्सचर्स। तीनों मग्स में जो मिक्सचर है हम उसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे।
आप देख सकते हैं कि ड्राई इंग्रेडिएंट्स बहुत अच्छे से मिक्स हो गए हैं और जो इंग्रेडिएंट्स से हम फ्लेवर देंगे वो भी बिल्कुल तैयार है। नाउ ऐड 2 tablespoon of milk in each cup. अब हम इसमें ऐड करेंगे वेजिटेबल ऑयल। आप इसमें मेल्टेड बटर भी यूज़ कर सकते हैं। सो 1 tablespoon वेजिटेबल ऑयल इन ईच कप। अब हम तीनों कॉफ़ी मग्स में 1-1 टेबलस्पून मलाई डाल देंगे। अब आप तीनों मग्स में 2 से 3 ड्रॉप्स वनीला एसेंस डाल दें और इसे अच्छे से विस्क कर दें। तीनों मग केक्स के बैटर को हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे सो दैट कोई भी किसी भी तरह के लम्प्स इसमें ना रहें। Now add 1/4 teaspoon of vinegar in each cup. Give it a nice mix. Let's flavor the mug cakes. सबसे पहले हम बनाएंगे बनाना वॉलनट मग केक। सो इन द बैटर आप बनाना और वॉलनट जिन्हें हमने चॉप किया था वो डाल दीजिए। थोड़े से आप रख लीजिए जिससे हम गार्निशिंग करेंगे। Give it a nice mix. Now add 1 tablespoon of milk and whisk it well. इसे आप अच्छी तरह से मिक्स कर दें सो दैट कोई भी लम्प्स ना रहें। बैटर बहुत ही स्मूथ और क्रीमी कंसिस्टेंसी का हो। Let's flavor the second one, beetroot almond mug cake. सो इसमें मैंने बीटरूट के जो स्मॉल क्यूब्स डाइस किए हैं वो ऐड किए हैं। इसी के साथ मैंने आलमंड फ्लेक्स ऐड किए हैं। थोड़े से बीटरूट और आलमंड फ्लेक्स आप बचा लीजिए जिसको हम गार्निश करेंगे। इसी के अंदर मैं ऐड करूँगी ग्रेटेड बीटरूट जिसके साथ इस रेसिपी में बहुत ही अच्छा कलर आएगा। विद 1 tablespoon ऑफ मिल्क एंड गिव इट अ नाइस विस्क। आप देख सकते हैं कि इस मग केक का कितना अमेजिंग कलर आया है और जो कंसिस्टेंसी है हमें बिल्कुल इसी तरह की चाहिए। Now it's the time to make the final one, decadent chocolate mug cake. Now you can see all the 3 batters are perfectly ready to bake. Now I'm going to microwave these mug cakes for 3 to 4 minutes in my microwave. Timing can vary according to the microwaves. माइक्रोवेव के अकॉर्डिंग आपके जो टाइमर है वो सेट कर लीजिए। इस रेसिपी में जनरली माइक्रोवेव में 2 मिनट्स का टाइम लगता है। मेरे इस माइक्रोवेव में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है। सो मग केक्स आर रेडी टू टेक आउट। गाइस डोंट फील लाइक ये फ्लफ़ी नहीं लग रहे हैं। मेरे कप्स का साइज़ थोड़ा ज़्यादा बड़ा है इसलिए ये ऐसे लग रहे हैं। अदरवाइज़ दीज आर वेरी वेल फ्लफ़ी, आप देख सकते हैं। चलिए सब मग केक्स को माइक्रोवेव में से सेफली निकाल लेते हैं। बी केयरफुल, कप्स गर्म हो सकते हैं। एंड प्लेस दीज मग केक्स इन अ ट्रे
so that we can garnish them. So guys, you can see all the mug cakes are very nicely baked and looking very tempting. Now let's garnish the beetroot almond one. Let's garnish beetroot almond mug cake with some grated beetroot and almonds, and decadent chocolate mug cake with some chopped chocolate and choco chips. Now garnish walnut banana mug cake with some banana and walnut. These super delicious mug cakes are ready to serve. I hope you guys enjoyed today's recipes, and if you are liking my work, please subscribe to my channel with bell icon. Bell icon आपको मेरी नई वीडियोस तक पहुंचाता है। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। यू कैन फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम @ChefChefRecipes। अगर आप मेरी कुकिंग को एंड मेरी रेसिपीज़ को दिल से एंजॉय कर रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपना फीडबैक हमारे साथ शेयर कीजिए। लुक एट द टेक्सचर गाइस, ये मग केक सच में बहुत ही ज़्यादा स्पॉन्जी, सॉफ्ट और बहुत ही ज़्यादा फ्लेवरफुल है। आई प्रॉमिस यू ऑल कि मैं आपके लिए हमेशा बहुत ही ज़्यादा अच्छी रेसिपीज़ लेके आऊँगी, बिकॉज़ वी बिलीव इन सिंपल कुकिंग विद एक्स्ट्राऑर्डिनरी टेस्ट। जब भी हम खाना बनाते हैं, ये ज़रूरी नहीं कि उसमें बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स डाल के उसे स्वाद किया जाए। कम इंग्रेडिएंट्स के साथ भी खाना बहुत ही लाजवाब बन सकता है। ज़रूरत है सिर्फ उन इंग्रेडिएंट्स के फ्लेवर्स को समझने की। थैंक्स फॉर वॉचिंग।